Subscribe and press the bell icon for latest update. हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारा चैनल क्योरेन में। और आज की इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे हिचकियों के बारे में। दोस्तों, हिचकियाँ कभी भी और किसी भी वक्त आ सकती है, लेकिन लोगों की मानसिकता के अनुसार कुछ लोगों का मानना है कि जब कोई किसी को याद करता है तो हिचकियाँ आती हैं, लेकिन ये सच नहीं है, बल्कि हिचकी आने का कारण तो कुछ और ही है। हिचकियाँ असल में डायाफ्राम के द्वारा लगातार आने वाले मायोक्लोनिक झटके होते हैं, जिसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे आपके द्वारा जल्दी जल्दी खाना या फिर डायाफ्राम में मुश्किल और ज़्यादा टेंशन इसका प्रमुख कारण होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिचकियों को कैसे रोका जा सकता है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि हिचकी आना कोई रोग नहीं है, ये केवल एक आम समस्या है, लेकिन जिस इंसान को ये बीमारी होती है इससे उसे कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ ऐसी ट्रिक हैं जो बेहद ही आसान और सरल हैं, जिसमें आप अपनी हथेलियों को अंगूठे से दबाते हैं तो आपकी हिचकियाँ रुक जाती हैं। ऐसा करने से आपकी नसों पर असर पड़ेगा और हिचकियाँ आना बंद हो जाएंगी। नंबर 2, अगर आपको ये समस्या बहुत सारे लोगों के बीच में होती है तो इस प्रक्रिया को मेज के नीचे भी आप कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको कोई देखेगा भी नहीं और आपकी हिचकियाँ भी रुक जाएंगी। अगर आपको बहुत तेज़ हिचकियाँ आ रही हैं तो लंबी लंबी सांसें लेना शुरू कर दें, या फिर हो सके तो कुछ देर के लिए सांस लेना बंद कर दें। ऐसा करने से आपके फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड भर जाती है, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। हिचकियाँ आने पर आप थोड़ी सी शक्कर का प्रयोग कर सकते हैं, या फिर खट्टे फल जैसे नींबू या सिरके का रस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी आपकी हिचकियों को रोकने में काफ़ी मदद करती है। दोस्तों, हमारे द्वारा बताए गए ये टिप्स आयुर्वेद और नेचर से जुड़े हैं। क्योरेन ही आयुर्वेद है, इसलिए क्योरेन चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Subscribe and press the bell icon for latest update.